हे गाइस, गुड मॉर्निंग एवरीवन, दिस इज अभिषेक एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आज का वीडियो हम लोग करने वाले, कोई राइड पे नहीं जा रहा हूँ, ना कार बाइक। आज हम लोग करने वाले गाड़ी की क्लीनिंग घर पे। गाड़ी में ऐसा कुछ क्लीनिंग करने का है नहीं, वॉश करने की ज़रूरत नहीं है, कपड़े से बस साफ़ कर चुका हूँ मैं। अभी बस एयर प्रेशर चेक करना है दोनों टायर्स में, आगे पीछे। सेकंड चीज़ है चेन क्लीनिंग एंड ऑयलिंग, क्योंकि वो हुई नहीं है। तो गाइस अभी हवा है 26.5। अपने को करना है 32 नहीं 31 कर देते हैं। चलो अब फ्रंट टायर में चेक कर देते हैं हवा। कैप निकाल देते हैं, लॉक कर दिया। 24 है, जबकि सामने चाहिए 29। तो हम लोग सेट कर देते हैं उसको। सभी हवा तो भरा चुके हैं, अब करना है चेन क्लीन और ऑयल। पहले तो पैडक स्टैंड पे खड़ी कर देते हैं गाड़ी, फिर उसके बाद चेन क्लीन और ऑयल करेंगे। तो इस पैडक स्टैंड पे लगा ली है, बहुत दिनों के बाद लगाई। सब चेन क्लीन और ऑयल करते हैं। जब क्लीन करेंगे तो ऑयल जो निकलेगा तो वो टाइल्स गंदी नहीं होगी, इसलिए पेपर हमेशा बिछा देना चाहिए। एंड ये रहा ब्रश, जो अभी तक यूज़ नहीं हुआ। एंड ये है चेन ल्यूब, और ये है मोटल का चेन क्लीन। अब इसकी एक बात है, दिखाता हूँ मैं आपको। इसमें ऑलरेडी नोज़ल आता है। अब चलो लेट्स स्टार्ट द प्रोसेस। बहुत सिंपल है। पहले जो चेन क्लीन, हाँ चेन क्लीन लो, उसको थोड़ा शेक कर लो और फिर स्टार्ट कर दो। यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम अकाउंट चेक नहीं किया है तो ज़रूर जाके देख लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी एंड डैशबोर्ड पे भी दिख जाएगा आपको अभी। अब इसका काम तो हो गया। ये जो ब्रश है, हाँ यहाँ पर घुमाते जाओ। एंड अगर आपको चाहिए तो वापस एक बार चेन क्लीन यूज़ कर सकते हो, अगर आपको लग रहा है कि बहुत गंदी हो गई है चेन। एंड मेरे ख्याल से 500 to 1000 किलोमीटर्स पे चेन क्लीन एंड ल्यूब कर देना चाहिए। अब इसको थोड़ी देर छोड़ देते हैं। मेरे ख्याल से एक और बार स्प्रे चेन क्लीन कर देना चाहिए। ठीक है, अब इसको थोड़ी देर छोड़ देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग करेंगे वापस ट्राई नहीं करेंगे। उसके बाद हम लोग चेन ल्यूब यूज़ करेंगे। यहाँ पे थोड़ा गंदा है, ये देखिए यहाँ पे भी है, ऊपर नहीं है। एक बार तो पूरा ऊपर तक भर गया था, तो इसको भी थोड़ा साफ़ कर देते हैं। तो गाइस ये भी क्लीन कर लेना, क्योंकि ये भी गंदा हो जाता है, इसमें भी डस्ट जमा हो जाती है। तो जब भी चेन क्लीन करो, फ्रंट स्प्रॉकेट जब भी क्लीन करना हो तो इसके साथ ये भी क्लीन कर दो। प्रॉपरली क्लीन हो चुका है।
देखो ये पूरा क्लीन हो गया है। यहाँ पे थोड़ा बहुत अंदर होना चाहिए पर वो निकलेगा नहीं, उसके लिए ये ओपन करना पड़ेगा, फिर वो बहुत लंबी प्रोसेस है। ये पूरा साफ़ कर चुका हूँ। ये भी पूरी चेन अच्छी तरह से क्लीन हो चुकी है। 5 मिनट और वेट करेंगे, फिर उसके बाद में हम यूज़ करेंगे चेन ल्यूब। पहले ल्यूब करने के लिए थोड़ा सा शेक कर लो, देन कहाँ से स्टार्ट करेंगे हम लोग, यहाँ से करेंगे। साइड वाले घर की मिक्सर की आवाज़, ल्यूब भी है ना, यस ल्यूब। एंड गाइस, अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो जाम गेट वाला नहीं देखा है तो ज़रूर जाके चेक करो, अच्छा था। एंड ल्यूब करने का थोड़ा देर वेट करना चाहिए क्योंकि स्टिकी भी रहता है तो धूल जल्दी से चिपक सकती है। तो अगर आपको कहीं राइड पे भी हो तो राइड के आने के बाद ल्यूब करो, या फिर आप कहीं जहाँ पे भी स्टे कर रहे हो वहाँ पे रात को या शाम को ल्यूब करके फिर रख दो। एंड नेक्स्ट डे फिर आप ऑन द वे करोगे आप तो पूरी वापस धूल चिपक जाएगी उसके ऊपर, चेन के ऊपर। सो गाइस, आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताओ। और ये सब चीज़ें तो आप घर पे आराम से इजीली कर सकते हो। आज का ब्लॉग करते हैं एंड, अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एंड मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए वेयर हेलमेट एंड सीट बेल्ट व्हाइल ड्राइविंग। सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग, बाय।